तो हम हैं इस टाइम ऊपर गरलोग में और देख सकते हैं कितनी बारिश बर्फबारी हुई है बारिश के दौरान। और यहाँ पे व्यू देख सकते हैं आप, बहुत ही खतरनाक व्यू है। और वो सामने देख सकते हैं कितना प्यारा व्यू है। आगे आगे बर्फ बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्फ पड़ी हुई है। तो चलिए आपको दिखाते हैं थोड़ी सी बर्फ़ की क्लिप्स। वो मैं ब्लॉग में डालूंगा, ये मिनी ब्लॉग है, ये सिर्फ मैं इतना ही डालूंगा। और देख सकते हैं पीछे भी कितने हैवी क्वांटिटी में बर्फ़ पड़ा। और देखिए यहाँ पे